तो यार रेड ड्रैगन K552 को अपग्रेड करने के लिए सबसे पहले मैंने रेड ड्रैगन का लोगो हटाया है। आपका जो 5 रुपये का डॉम्स का रबर आता है वो भी चल जाएगा, उसको बस रब कर दो। तो यार ये रहा स्टॉक साउंड टेस्ट। तो यार सबसे पहले हम लोग की कैप्स निकालेंगे, फिर हम लोग एक एक करके सारे स्क्रू निकाल दिए हमने, और फिर सारे के सारे स्विचेस निकाल दिए। ये राम मैजिक। और फिर इसके बाद हम लोग इस केस के अंदर, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हॉलो है, इसके अंदर हम लोग करेंगे थोड़ी सी फोमिंग। तो यार मैंने जो फोम यूज़ किया है उसको एक्चुअली कहा जाता है पैकेजिंग फोम। ये पैकेजिंग फोम यार आपको, जैसा कि नाम में लिखा हुआ है, आपको किसी भी पैकेज में, किसी भी पार्सल में, किसी में भी आपको मिल सकता है। तो यू कैन जस्ट सेल्वेज इट फ्रॉम देयर एंड यूज़ इट फॉर द मॉड। फिर हम लोग एक एक करके अपने स्टेबलाइजर्स को डिसअसेंबल करेंगे। तो यार इसको डिसअसेंबल करना बहुत ही आसान है। ये जो पिन दिख रहा है आपको, बस इस पिन को थोड़ा सा अंदर की तरफ पुश करोगे तो ये बाहर निकल आएगा। और सेम गोज़ फॉर दी वायर। अब वायर को भी बहुत ज़्यादा ईजी है डिसअसेंबल करना। वायर को बस आपको रोटेट करना है और वो बस निकल आएगा वो बाहर। अब रोटेट करने के बाद जो आपका स्टेबलाइज़र का हाउसिंग और स्टेम है ना, वो अपने आप ही डिसअसेंबल हो जाएंगे। तो उसके अंदर जो स्टेम निकला है ना, जो छोटा पार्ट है ना उसका, उसको स्टेम बोलते हैं। इस स्टेम के अंदर 2 क्लिप्स होंगे। उन 2 क्लिप्स को हमको प्लायर्स की मदद से क्लिप ऑफ करना है, एज यू कैन सी इन द वीडियो। जैसे कि मैं दिखा रहा हूँ, थोड़ा सा ब्लरी है क्योंकि वो फोकस नहीं कर पाया था कैमरा अच्छी तरह से। फिर हम लोग स्विचेस ओपन करेंगे। तो यार आपको लग रहा होगा कि स्विचेस ओपन करने के लिए कि भाई स्विच ओपनर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आपको बस एक फ्लैट हेड स्क्रू ड्राइवर लेना है और उसके जो साइड में क्लैप्स हैं उन क्लैप्स को ऊपर कर देना है बस, और वो अपने आप ही निकल आएगा। तो यार आप देख सकते हो कि मैंने सारे के सारे स्विचेस ओपन कर लिए हैं और उसके अंदर जो स्प्रिंग्स निकलेंगे उसको एक बैग में डाल के अच्छी तरह से ग्रीस अप कर लिया है मैंने। अब हम लोग लेंगे 2 पेंट ब्रश लेंगे हम। और ये पेंट ब्रश यार काफ़ी सस्ते आते हैं। मैं आपको हर एक चीज़ की प्राइसिंग लास्ट में बता दूंगा। अब जो 2 ब्रश लिए हैं हमने, उसको यूज़ करेंगे हम लोग इस क्रायोटेक्स 205 ग्रेड 0 को लूप करने के लिए। तो यार सारे के सारे स्विच लूप करने के बाद और उसे असेंबल करने के बाद हम लोग लेंगे हमारे स्टेबलाइजर्स। तो सबसे पहले हम लोग स्टेबलाइजर के स्टेम्स लूप करेंगे। स्टेम्स के सिर्फ 2 साइड ही लूप करने हैं, तो उसमें कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है क्योंकि स्टेबलाइजर्स है भी काफ़ी कम। तो स्टेबलाइजर्स को लूप करने के बाद उसको हम लोग असेंबल भी कर लेंगे, और असेंबल करने के बाद हम लोग जो स्टेबलाइजर्स की वायर है वो वायर्स लेके ग्रीस के अंदर डिप करके उसको असेंबल कर लेंगे विद द स्टेबलाइजर।
अब हम लोग लेंगे हमारी पीसीबी और उसको धीरे धीरे करके असेंबल करना स्टार्ट कर देंगे। पीसीबी को सबसे पहले हम लोग कनेक्ट कर देंगे। कनेक्ट करने के बाद हम लोग उसके ऊपर स्टेबलाइज़र का एक और मॉड लगाएंगे जिसको कहते हैं बैंडेड मॉड। तो इस बैंडेड को प्रॉपर स्टेबलाइज़र के पीसीस में कट करने के बाद हम लोग उसको स्टेबलाइज़र के एग्जैक्ट जहाँ पे वो असेंबल होगा उसी के ऊपर लगा देंगे ताकि वो अपनी जगह से हिले ना। फिर हम लोग एक एक करके सारे के सारे बैंडेड्स के ऊपर लूबिंग भी कर देंगे। फिर हम लोग पीसीबी के ऊपर एक और मॉड करेंगे जिसको बोलते हैं टेप मॉड। इस टेप को लगाने से काफ़ी ज़्यादा पॉपी साउंड आता है आपके कीबोर्ड में। फिर हम लोग एक और स्टेबलाइज़र मॉड करेंगे फॉर द सेम रीज़न, ताकि उसके अंदर कोई रैटलिंग साउंड ना आए। फिर हम लोग सारे के सारे की स्विचेस भी लगा देंगे। और कीप इन माइंड कि ये एक हॉट स्वैपेबल बोर्ड है, तो यार हमको कोई भी सॉल्डरिंग करने की ज़रूरत नहीं है। तो यार अब बारी है हमारे सबसे महंगे मॉड की कैप्स की। तो यार इन की कैप्स को मैंने क्यूरियोसिटी कैप्स के वेबसाइट से ऑर्डर किया है और ये की कैप्स बहुत ही अच्छे प्राइस में आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी दे देंगे। आई वुड हाईली रिकमेंड इट। फिर सबसे पहले मैंने अमेज़ोन से स्विच पुलर मंगवाया। फिर मैंने फ़ोम लिया, आई जस्ट सेल्वेज्ड इट फ्रॉम अनदर पैकेज। फिर हमने लिया था प्लास्टिक कटर या फिर आप बोल सकते हो प्लायर, और जो ब्रश है वो आपको स्टेशनरी की शॉप पे मिल जाएंगे, बहुत ही सस्ते आते हैं ये ब्रशेज़। फिर मैंने लिया था क्राइटॉक्स 205G0। फिर मैंने सिलिकॉन ग्रीस मंगाया था जो कि टेट्रा क्लीन का आता है, वो काफ़ी एक लोकल ब्रांड है तो आपको लोकली भी मिल जाएगा। और फिर टेप और बैंडेड को तो मैंने फ्री में ही रखा है, एज आपके घर में ऑलरेडी अवेलेबल रहेगा ये चीज़। तो यार इस प्रोजेक्ट का टोटल कॉस्ट मुझे पड़ा है 3500 के अराउंड। और डू लेट मी नो कि ये चीज़ वर्थ इट थी कि नहीं, डाउन इन द कमेंट्स। थैंक यू फॉर वॉचिंग।